रुको साले, तुमको बताते हैं। साला आज तुमको जिंदा नहीं छोड़ेंगे, ना ही रहोगे तुम और ना ही आएगी खांसी। बाप रे। ये भगवान क्या जुल्म है। कहाँ गया बे? और अभी तो रुको। साला आज तो बच गए। हे भगवान, किसी तरह मेरी खांसी ठीक कर दो, नहीं तो खांसी के चक्कर में किसी दिन मेरी जान चली जाएगी। अरे भाईजान, हमारे पाकिस्तान में हिंदुस्तानी जासूस आ गया। भाईजान पकड़ो इसको, पकड़ो साले को।